अहमद रजा का इल्म दो आने में बिकता नहीं है। बस लगे आला हजरत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, प्यार मोहब्बत, प्यार मोहब्बत। हजरत अल्लामा सैयद मुकीम रहमान साहिब किबला। हजरत हफ्सा कहने लगी आका झूठा छोड़ देना। झूठा मेरे नबी ने छोड़ दिया। हफ्सा ने ढक के संभाल कर रख दिया और बड़ी खुश आज दिन भर। शाम को तो नबी के झूठे से इफ्तार होगी, तवर्रुक से होगी। अल्लाह अल्लाह सारी बीवियों में कह रही आज मैंने नबी को मुस्कुराते हुए इतना खुश पाया, इससे पहले कभी नहीं पाया। जब शाम हो गई, इफ्तार का वक्त हुआ तो हजरत हफ्सा वुजू बना करके बैठी। एक लुकमा तोड़ के जब मुंह में रखा तो इतना कड़वा, इतना कड़वा, आपसे 1 मिनट भी नहीं रखा गया, फौरन उगल दिया और रोने लगी और कहने लगी आका कुर्बान जाऊं आपकी अदाओं पर। आपको मुझे थप्पड़ मारना था, आपको मुझे डांटना था, आपको मुझे कुछ भी कहना था, मगर आपने कुछ नहीं किया। का मुझे माफ कर दिया जाए। इतना रोई, नबी के कदमों पे आ गई। नबी कहने लगे हफ्सा ये तो कुछ भी नहीं है। अरे तुमने अपने बाप को छोड़ा मेरी खातिर, माँ को छोड़ा मेरी खातिर, घर वालों को छोड़ा मेरी खातिर। हफ्सा अगर पूरी जिंदगी भर नमक खिलाती रहो तब भी तुम्हारी इस मोहब्बत का जवाब नहीं हो सकता। ओ बेटा पाँव समेटो।